अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं साउथ तरफ से मैं हूं मोहम्मद शौकत। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो लेकर आए हैं टोयोटा पासो के बारे में। इसका कंप्रेसर का जो बैरिंग है पुली का, वो आवाज़ कर रहा है और इसका बैरिंग जो हमने रिप्लेस करना है और काफ़ी बुरे तरीके से आवाज़ कर रहा है। तो हमने इसके अंदर गैस बचानी है, बग़ैर गैस निकाले इसके अंदर बैरिंग इंस्टॉल करना है। और क्योंकि जो ये कंप्रेसर लगा हुआ है ये वाल प्लेट वाला कंप्रेसर कहलाता है। ये कंप्रेसर नाजुक होता है, तो अगर इसमें से हम गैस निकाल के अगर इसमें बैरिंग लगाते हैं तो इसका जो कंप्रेसर है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो हमने बग़ैर गैस निकाले इसमें बैरिंग रिप्लेस करना है पुली का। तो आपको बताते हैं, इसमें दिखाएंगे कि हम कैसे पुली का बैरिंग रिप्लेस करते हैं। चलो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारा MS ऑटो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके और आपकी नॉलेज में और इजाफा हो सके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कंप्रेसर लगा हुआ है और इसकी ये देखिए बहुत ही बुरे तरीके से आवाज़ कर रहा है। चलिए आपको हम आवाज़ सुनाते हैं इसकी। ये देखें, अब ये आवाज़ कर रहा है, इसका बैरिंग ये आवाज़ कर रहा है। ये देखें फ्रेंड्स, ये आवाज़ कर रहा है। तो हमने ये कंप्रेसर को खोल के इसको आगे करके हमने इसका जो बैरिंग है वो रिप्लेस करना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखें। अच्छा, उसके बाद जो आपने ये 14 का पाना लगाने के बाद आपने ये बेल्ट उतार के फिर उसके बाद जो हम आपको जो है इसकी आवाज़ भी चेक कराते हैं बैरिंग की अलग से। तो फ्रेंड्स, बेल्ट उतारने के बाद जो है आवाज़ कंफर्म हो जाती है कि किस जनरेटर के बैरिंग की आवाज़ है या किसी वाटर बॉडी की है या आपके कंप्रेसर की है। तो इसमें आपको आवाज़ कंफर्म हो जाती है बेल्ट उतारने के बाद। लेकिन ये देखें, ये इसका बैरिंग है ना, ये आवाज़ कर रहा है। ये देखें, ये बहुत बुरे तरीके से आवाज़ कर रहा है कंप्रेसर का बैरिंग। ये जो कंप्रेसर लगा हुआ है ना, आपने इसके अंदर गैस नहीं निकालनी है। गैस निकाले बग़ैर आपने कंप्रेसर का बैरिंग चेंज करना है। अगर आपके साथ ऐसा कोई मसला पेश आ जाए तो आपने गैस इस कंप्रेसर में से ख़ास तौर पे तो नहीं निकालनी है। अगर आपने इसमें से गैस निकाल दी तो ये आपका कंप्रेसर जो है फिर कमज़ोर हो जाता है और वो नहीं चल पाता, तो उसकी लाइफ कम हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आपको अब आगे दिखाते हैं थोड़ा सा फास्ट करके।
ये कॉइल भी डालना पड़ेगा। ऑन करा, गाड़ी स्टार्ट करा। एसी ऑन करा, ऑफ कर, ऑन कर, ऑफ कर, ऑन। ये देखिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा काम ओके हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त काम हो गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमसे रब्ता करना तो गूगल क्रोम पे जाके सर्च कर लें MS ऑटोज़ के नाम से, आपको हमारी पिन लोकेशन और व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। तो ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहा है। ये देखें माशाल्लाह से। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो MS ऑटो जरूर चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके और अपनी नॉलेज में और इजाफा हो सके। अल्लाह हाफिज़।